एक किसान के पास एक बकरी थी जो रोजाना दूध देती थी। उसी दूध से किसान मक्खन और पनीर बनाता था और खुश खुश जिंदगी गुजारता था। लेकिन एक दिन किसान ने सोचा, काश मेरी बकरी थोड़ा और ज्यादा दूध दे। तो उसने बकरी को एक दवा खिला दी और उसके बाद बकरी ने इतना ज्यादा दूध देना शुरू कर दिया कि पूरा खेत बह गया। खेत, घर और सड़क सब दूध से भर गए। कुछ दिनों में वो दूध पूरे गांव और शहर में फैल गया। हर जगह बस दूध ही दूध। फिर एक दिन रेस्क्यू टीम आ गई। उन्होंने बकरी को पकड़ा और उसे एक और दवा दे दी। अब बकरी ठीक तो हो गई, लेकिन रोने लगी। क्यों? क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।